what's left is right. तो दोस्तों आज मेरा माइक आ गया है। आप देख सकते हैं फ्लिपकार्ट से 775 रुपया लगा है और फ्लिपकार्ट से लिया हूं। तो मैं इसे अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं और इस कुछ मंथ के बाद मैं इसका फीडबैक शेयर करूंगा आप लोगों के साथ कि माइक कैसा है। वैसे तो मैं इसका रेटिंग देख चुका हूं, अच्छा खासा है। तो मैं इसे अनबॉक्सिंग करता हूं, देखता हूं इसके अंदर क्या है। तो आप देख सकते हैं बोया कंपनी का माइक है ना, BY और M1। तो अब इसे अंदर में इसे खोला जाए। देख सकते हैं इस प्रकार से इसका लुक, कवर तो अच्छा लग रहा है और बॉक्स भी इसका। तो इसे खोलते हैं। इसके अंदर एक बटुआ है, देखिए काला कलर का। और देखते हैं क्या है इसके अंदर। कुछ पेपर्स हैं, इसका वारंटी कार्ड है, देख सकते हैं। और ये स्टिकर दिया गया है बोया कंपनी का, साटने के लिए, कहीं चिपकाने के लिए, ताकि इसका कुछ प्रचार हो सके। और क्या है भाई साहब, ओह माय गॉड, ये देखिए इसके अंदर भी कुछ है, देखिए। और एक तरह एक ये हो गया और एक बिल है, इसमें ज़्यादा दूर लेके चले जाते हैं। बिल दिया गया है। बिल से तो कोई मतलब नहीं। इसके अंदर क्या है वो देखते हैं। पहले माइक हम लोग देखते हैं। ये रहा आपका माइक। ओ माय गॉड, देखिए यही मेरा माइक है। इसका जो लेंथ है तार का लगभग 20 मीटर है। इसे खोलते हैं, देखते हैं कितना लंबा है। इस प्रकार से देखिए, इसमें इसका रुई रहता है जो कि इसमें है, लगता है। इसे फाड़ के देखते हैं। इसके अंदर दिया गया है एक रुई है माइक में लगाने के लिए, और एक इसमें बैटरी है। पता नहीं बैटरी कहाँ लगेगा। एक कोड दिया गया है बड़ा सा, कोई सिस्टम में कनेक्ट करने के लिए। एक चुट्टा दिया गया है कॉलर में लगाने के लिए, देख सकते हैं। एक चुट्टा हो गया। एक बड़ा सा कोई मशीन है उसमें को कनेक्ट करने के लिए। और बैटरी का यूज कहाँ है भाई साहब, ओ इसमें लगता है लगेगा। देखते हैं, खोलते हैं। ओ खुलता है लगता है। चलिए खोलते हैं, देखते हैं क्या है इसके अंदर। खोलिए भाई साहब, देखिए खुल गया। ओहो, इसी में बैटरी लगेगा। देखिए बैटरी दिया गया एक, फिर बाकी ख़रीदना पड़ेगा डाउन होगा तो। चलिए इसे लगाते हैं। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। और इसमें रुई लगाना है। और सॉरी, इसमें लगेगा। ये तो कोड हो गया। ये हो गया माइक रेडी। तो ठीक है, अब अगले महीने आपको अपना इसका वीडियो मैं बनाऊंगा इससे, क्योंकि मोबाइल से बना रहा था तो वॉइस बहुत अगल बगल का आ रहा था। तो हमने सोचा एक माइक लिया जाए। मैं देखा तो बोया कंपनी का रेटिंग अच्छा दे रहा था, तो इसी को मैं लिया हूँ। बाकी क्या है नहीं है और बाद में देखा जाएगा, ठीक है। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में आपको।